आपको भैया की तरह खांसी हो रही है? अगर हाँ ऐसी हो रही है तो सबसे पहले बाहर का खाना, चावल, खटाई वाली चीजें, ये सब बंद कर दीजिए। इसका क्या है इलाज? ग्रीन लेंटस सिरप। अगर आपको है इन भैया की तरह सूखी खांसी और अगर आपको कफ वाली खांसी हो रही है तो उसके लिए आपने ग्रीन लेंटस भी है और इसके साथ एक अजिथ्रोमाइसिन टैबलेट स्टार्ट कर दे सुबह और शाम। इससे आपकी खांसी दूर हो जाएगी। और ऐसी वीडियोस के लिए फॉलो करें अपना चैनल द वरुण टॉक्स।